योएल बाब नंबर 1। ज़ेल में रब का वो कलाम है जो योएल बिन फतोएल पर नाजिल हुआ। ए बुजुर्गो सुनो, ए मुल्क के तमाम बाशिंदों तवज्जो दो। जो कुछ इन दिनों में तुम्हें पेश आया है, क्या वो पहले के भी तुम्हें या तुम्हारे बाप दादा को पेश आया? अपने बच्चों को इसके बारे में बताओ। जो कुछ पेश आया है उसकी याद नस्ल दर नस्ल ताज़ा रहे। जो कुछ टिड्डी के लार्वे ने छोड़ दिया उसे बालिग टिड्डी खा गई। जो बालिग टिड्डी छोड़ गई उसे टिड्डी का बच्चा खा गया, और जो टिड्डी का बच्चा छोड़ गया उसे जवान टिड्डी खा गई। ए नशे में धुत लोगो, जाग उठो और रो पड़ो। ए मई पीने वालों, वावेला करो, क्योंकि नई मई तुम्हारे मुंह से छीन ली गई है। टिड्डियों की जबरदस्त और अनगिनत कौम मेरे मुल्क पर टूट पड़ी है। उनके शेर के से दांत और शेरनी का सा जबड़ा है। नतीजे में मेरे अंगूर की बेलें तबाह, मेरे इंजीर के दरख्त ज़ाया हो गए हैं। टिड्डियों ने छाल को भी उतार लिया, अब शाखें सफ़ेद सफ़ेद नजर आती हैं। आवाजारी करो, टार से मुलबस उस कमारी की तरह गिरिया करो जिसका मंगेतर इंतकाल कर गया हो। रब के घर में गला और माई की नजरें बंद हो गई हैं। इमाम जो रब के खादिम हैं मातम कर रहे हैं। खेत तबाह हुए, जमीन जुलस गई है, अनाज खत्म, अंगूर खत्म, जैतून खत्म। ए काश्तकारो शर्मसार हो जाओ, ए अंगूर के बागबानो आहो बका करो, क्योंकि खेत की फसल बर्बाद हो गई है। गंदम और जव की फसल खत्म ही है। अंगूर की बेल सूख गई, इंजीर का दरख्त मुरझा गया है। अनार, खजूर, सेब बल्कि फल लाने वाले तमाम दरख्त पसमुर्दा हो गए हैं। इंसान की तमाम खुशी खाक में मिलाई गई है। ए इमामों, टाट का लिबास ओढ़कर मातम करो। ए कुर्बानगाह के खादिमों, वावेला करो। ए मेरे खुदा के खादिमों, आओ रात को भी टाट ओढ़कर गुजारो, क्योंकि तुम्हारे खुदा का घर गला और माई की नजरों से महरूम हो गया है। मुकद्दस रोजे का ऐलान करो, लोगों को खास इज्तिमा के लिए बुलाओ। बुजुर्गों और मुल्क के तमाम बाशिंदों को रब अपने खुदा के घर में जमा करके बुलंद आवाज से रब से इल्तिजा करो। उस दिन पर अफसोस, क्योंकि रब का वो दिन करीब ही है जब कादिर मुतलक हम पर तबाही नाजिल करेगा। क्या ऐसा नहीं हुआ कि हमारे देखते देखते हमसे खुराक छीन ली गई, कि खुदा के घर में खुशी व शादमानी बंद हो गई है। डेलों में छुपे बीज जुलस गए हैं, इसलिए खाली गोदाम, खस्ता हाल और अनाज को महफूज रखने के मकान टूट फूट गए हैं। उनकी जरूरत नहीं रही, क्योंकि गला सूख गया है। हाय मवेशी कैसी दर्दनाक आवाज निकाल रहे हैं। गाय बैल परेशानी से इधर उधर फिर रहे हैं, क्योंकि कहीं भी चरागाह नहीं मिलती। भेड़ बकरियों को भी तकलीफ है। ए रब, मैं तुझे पुकारता हूँ, क्योंकि खुले मैदान की चरागाहें नजर आतश हो गई हैं। तमाम दरख्त भस्म हो गए हैं। जंगली जानवर भी हाँपते हाँपते तेरे इंतजार में हैं, क्योंकि नदियां सूख गई हैं और खुले मैदान की चरागाहें नजर आतश हो गई हैं।